Hello and good morning to all. We will start today's session of operating system and administration. Am I audible to all of you? Yes, sir. Okay, thank you. See here now, yesterday we have seen the assumption about hardware, and we started the basic concepts of operating system that is very similar to what we have seen earlier in unit number one. So we will continue from the point where we stopped yesterday. See, now this is the content of your unit number one, okay, where you can see we have completed the general overview of the Unix operating system, history of the Unix operating system, system structure, user's perspective, operating system services, assumption about hardware. And now we started the basic concepts of operating systems. That is means even though it is the article number five, but I expect that everybody is cleared with the basic concepts of operating system. So far we have completed. That means what is operating systems, what are the services of operating systems, what are the applications of operating systems, what are the functions of operating systems. That comes all things under the basic concepts of operating systems. But only the point is that now we need to learn all these things with respect to Linux operating systems, Linux or Unix operating systems. So that's why this second section of the unit number one, where you can see the basic concepts of OS, as well as the kernel, shell, and the file system structure, basic concepts of Linux, basic commands of Linux, advanced commands of Linux, and installation of Linux, interactive installation. All these things are specifically related to only Linux operating system. Okay, so that's why all these things are there. Now what we will do, we will continue our topic. See, okay. So from where we're supposed to start today, the operating system concepts. So what is operating system that we know? An operating system is the interface between computer user and the computer hardware. Okay, it is one type of interface. Operating system is a software which performs all basic tasks like file management, memory management, process management, file handling, input output management, controlling the peripheral devices, disk drives, and the printers. Okay, then next, these are the list of the operations of operating system. Okay, where you can see the highlighted point is memory management, process management, device management, file management, security, scheduling, control over system performance, job accounting, error detecting aids, coordination between other software user. Okay, time to time you will able to understand what is mean by the memory management, process management, device management. Here in this subject, our main focus will be on Unix design and implementation. Okay, all these things you have to learn with respect to Unix. Application of the operating systems, security, control over the system performance, job accounting, error detecting aids, coordination between other softwares and users. Okay, now kernel. So as we learned earlier also, kernel and operating system are not two different parts. These are the same. But even though these are the same, you can distinguish between them what is the exact difference between OS and kernel. So that difference is given here. Kernel is a core part of operating system, whereas operating system is a collection of software that manage the computer hardware and resources. Second, kernel acts as an interface between software and hardware of the computer system, where operating system is acts as an interface between user and the hardware of the computer. Okay, like this. Lastly, you can see the types of kernel, monolithic kernel and the microkernel are the two types of kernel, whereas single and the multi-programming, batch system, distributed operating systems, then you can see the real-time operating systems are the types of operating systems. Okay, so then come the shell. Okay, then come the very important points, that is a shell operating system. Shell. So what is a shell? So basically, shell is a programming environment. My dear student, kindly
listen carefully. Shell, SHELL. Shell is a programming environment. तो आप पूछेंगे सर, आप कह रहे हैं कि शेल इज अ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट, इसका मतलब क्या है? तो आई विल एक्सप्लेन इट. इफ आई एम सेइंग दैट शेल इज अ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट, दैट मीन्स आई एम एबल टू राइट द प्रोग्राम, आई एम एबल टू एग्जीक्यूट द प्रोग्राम, एंड आई एम एबल टू गिव द इनपुट, आई एम एबल टू सी द आउटपुट. ओके, सिमिलरली आई एम एबल टू परफॉर्म वेरियस ऑपरेशंस. तो प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट का मतलब है कि आप जहाँ पे प्रोग्राम लिख सकते हैं, प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, प्रोग्राम कंपाइल कर सकते हैं, जहाँ पे आप प्रोग्राम में डिफरेंट ऑपरेशंस एग्जीक्यूट कर सकते हैं. सो दैट इज नथिंग बट अ जनरल मीनिंग ऑफ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट. तो मैं क्या कह रहा हूँ कि शेल इज अ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट. शेल में ये सब चीजें आप कर सकते हैं, प्रोग्राम लिख सकते हैं, प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, प्रोग्राम में ऑपरेशन एग्जीक्यूट कर सकते हैं, कंपाइल कर सकते हैं. सो दैट्स व्हाई शेल इज अ प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट. तो ये प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट कब स्टार्ट होता है? सो डियर स्टूडेंट, सी दिस प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट बिगिन व्हेन वी लॉग ऑन टू द यूनिक्स सिस्टम. ओके, काइंडली लिसन केयरफुली. दिस प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट बिगिन्स व्हेन वी लॉग ऑन टू द यूनिक्स सिस्टम and this continues until we log out from the Unix system. समझ में आया सबको? ये जो programming environment है, ये चालू होता है जब हम Unix system में login करते हैं, और ये continue रहता है जब तक हम log out नहीं करते. So that's why shell is a programming environment. Clear to everybody? So today I will explain in detail what is mean by shell. Okay, so concentrate on my each and every sentence. Shell is a programming environment where you can write the program, compile the program, compile the operations, execute the program, give the input, see the output. Okay, all these things can be performed there in the shell. That's why it is a programming environment, and this programming environment begins when we log on to the Unix system, and this programming environment continue till we log out from the Unix system. सबको समझ में आया? क्लियर हो गया सबको? तो सी ऑन योर स्क्रीन इट इज रिटन अ शेल स्क्रिप्ट. अभी शेल स्क्रिप्ट का मतलब आप समझ सकते हैं कि शेल प्रोग्राम को शेल स्क्रिप्ट कहते हैं. शेल स्क्रिप्ट, स्क्रिप्ट इज नथिंग बट द प्रोग्राम. ओके, लाइक जावा स्क्रिप्ट, वी आर सेइंग जावा स्क्रिप्ट. सी स्क्रिप्ट इज ऑल्सो, सी प्रोग्राम मीन्स सी स्क्रिप्ट. ओके, सो लाइक दिस देर इज अ शेल स्क्रिप्ट. तो शेल स्क्रिप्ट मीन्स द शेल प्रोग्राम विच इज रिटन using shell commands. Okay, try to understand. Shell script is a shell program which can be designed or written using shell command. Okay, now there are various shell commands. So aap puch sakte sir shell command ye beech mein kahan se aaya? So shell command matlab Unix and Linux command, jo kuch hum kal se dekh rahe practical session mein. So aaj bhi main aapko dikhaunga. So that is nothing but a shell command. Shell command का यूज करके हम shell script लिखेंगे, जो shell script आप shell prompt. Now there is one more new term, shell prompt. Shell prompt का मतलब क्या है कि जैसे हम विंडोज में कहते हैं command prompt, command line, तो जैसे Linux में रहता है shell prompt. Okay, shell prompt पे आप command execute कर सकते हैं. So उसे generally क्या कहते हैं? Dollar prompt भी कहते हैं. Dollar डॉलर क्यों कहते हैं? क्योंकि लिनक्स में शेल प्रॉम्प्ट आपको डॉलर के साइन से दिखाई देगा. डॉलर, दैट्स व्हाई इट इज आल्सो कॉल्ड एज डॉलर प्रॉम्प्ट, शेल प्रॉम्प्ट. ओके, और जनरली समबडी कैन आल्सो से दैट इट इज अ कमांड प्रॉम्प्ट. सो दैट इज आल्सो ट्रू. कमांड प्रॉम्प्ट, शेल प्रॉम्प्ट, डॉलर प्रॉम्प्ट, ऑल दिस थिंग्स आर इंटरचेंजेबल. ओके, सो दैट इज नथिंग बट अ इंट्रोडक्शनरी पार्ट अबाउट द शेल, शेल स्क्रिप्ट, शेल प्रॉम्प्ट, shell command. Okay, now you can see there are types of shell. Okay, like here you can read the sentence, a shell script is a computer program designed to be run by the Unix or the Linux shell, which could be one of the following. Like there may be a types of shell, like somebody can use the bourne shell, somebody can use the C shell, somebody can use the corn shell, somebody can use the GNU bourne shell again.
Different types of shells are there which are available on your computer systems, Linux systems, that you can use for implementation of this program. Clear? Now see, shell is a command line interpreter, and typical operation performed by shell script include file manipulation, program execution and printing text. जैसे मैंने कहा था आपको शुरू में कि शेल इज अ प्रोग्रामिंग एनवायरमेंट, वहां पे आप प्रोग्राम लिख सकते हैं, प्रोग्राम कंपाइल कर सकते हैं, प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर सकते हैं, इनपुट दे सकते हैं, आउटपुट देख सकते हैं. सो दैट इज नथिंग बट हियर द वी कैन परफॉर्म वेरियस ऑपरेशन लाइक फाइल मैनिपुलेशन, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन एंड प्रिंटिंग द टेक्स्ट. नेक्स्ट. Now here you can see on your screen extended shell script. Okay, extended shell script means now by using the basic shell commands you can write a meaningful program, but later on you also you can use the inbuilt primitives, inbuilt functions, library functions to extend that shell script with a C program, Java program, Python program. So that also can be known as a extended shell script. Now shell script have several required construct that tell the shell environment that what to do, when to do it. Of course most scripts are more complex than the above one. Okay, so I will show you one shell script in the next slide where you can see where you can create a programming environment. So yahan pe likha hai shell environment. So shell environment ka matlab kya hai ki programming environment where we can perform the file manipulation, program execution, printing the text. That is where the shell environment. You come to know that what to do, what not to do. And shell scripts are used to execute a more complex program. Okay. Now, the shell is, after all, a real programming language. Last paragraph you can read clearly. A shell is, after all, a real programming language, complete with variables, control structure, and so forth. No matter how complicated the script is, okay, it is still just a list of commands executed sequentially. So that is very important. Okay, so you will come to know that what is shell. Shell is a real programming language jahan pe aap variable ka use kar sakte hai, jaise C language mein aap karte hai variable declaration. Here also you can declare the variables, you can use the variable for storing your data. You can use the various control structure. जैसे आप कहते हैं कि conditional statement, control loop, okay, if loop, else loop, do loop, while loop, then case statement. All these things are equally applicable here in a shell programming language. Okay, so जितने भी complicated आपकी script रहेगी, आपको कुछ डरने की जरूरत नहीं है. These all scripts are only designed with the help of Linux command, shell commands. Sequentially that can be executed. So one by one you can clear how shell is written, shell is executed, all these things. Okay, basically it is a real programming language that contains the variables, control structures and various other applications, whatever you are written in a C language or Java language. Okay, next. Here, now here my dear student, see here one sample shell script is written. Now see, basically the following script uses the read command, which takes the input from the keyboard and assign it as a value of variable person, and finally prints it on standard output. Okay, so एक simple shell script यहाँ पे आपको दिखाई देंगी कि कैसे shell script को लिखा जाता है. Okay, ये आपको समझ में आएगा. So basically you concentrate on this, you concentrate on each and every sentence first of all. Try to read it first in the first attempt. I will explain each and every meaning of each and every sentence. Read it first of all. Here, here. Now I will continue.
See our first line where you can see the hash, then this explanatory mark, and slash bin slash sh. Okay, what is the meaning of this? Now, one thing I would like to clear here is that hash is nothing but the symbol which is used to give the comment, which is used to give the comment in the shell script. So comment ka matlab sabko malum hai. What is mean by comment? Aap C language mein comment use karte. So comment is what? Comments which are generally used for user understanding. Okay? So वो लिखकर आप प्रोग्राम के बारे में ज्यादा अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं एज अ यूजर, एज अ एप्लीकेशन यूजर. एग्जीक्यूशन के दौरान वो कमेंट का कुछ भी इफेक्ट आपके प्रोग्राम पे नहीं होता है, ये आपको मालूम है. ओके, सो द सेम थिंग इज एप्लीकेबल हियर. द हैश इज यूज्ड टू राइट अ कमेंट इन शेल स्क्रिप्ट. सो लाइक हियर इट इज अ फर्स्ट कमेंट इज गिवन स्लैश सॉरी हैश एक्सप्लेनरी मार्क स्लैश बिन स्लैश एस एच. का मतलब क्या है कि ये आप यूजर को बता रहे हैं या फिर जो कुछ पर्सन ये प्रोग्राम रन करेगा एग्जीक्यूट करेगा, दे विल कम टू नो दैट आपके कंप्यूटर में शेल है. और शेल कहाँ पे स्टोर्ड है अभी आप इजीली बता सकते हैं मुझे कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस स्लैश बीन स्लैश एस एच. ओके, तो ये एक पाथ नेम है, हमने पढ़ा लास्ट टाइम कि व्हाट इज मीन बाय पाथ नेम. ओके, यस और नो? This is a path name which is started from slash. What is the slash? Slash is a, can anybody tell me what is this first slash? What is this first slash? What is this first slash slash root? Okay, Yuraj is saying correct. Okay, so root means this is your root folder, or I can say root directory. कि रूट डायरेक्टरी में एक सब डायरेक्टरी है, उसका नाम है बिन, बी आई एन बिन. ओके, एंड बिन डायरेक्टरी में और एक फाइल है जिसका नाम है एस एच. एस एच स्टैंड फॉर शेल. ओके, इट इज अ प्रोग्राम ना, हम कहते हैं कि ये प्रोग्राम है, प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट है, तो उसका नाम है एस एच. तो ये एस एच मतलब शेल प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट यूज करके आप प्रोग्राम एग्जीक्यूट करेंगे. ये आप प्रोग्राम में कमेंट के द्वारा दे रहे, यू आर इंडिकेटिंग समवन दैट माय प्रोग्राम विल रन विद द हेल्प ऑफ शेल. तो जो कहाँ पे स्टोर्ड है, बिन में स्टोर्ड है. बिन कहाँ पे स्टोर्ड है, रूट पे स्टोर्ड है, एंड दैट इज अ कमेंट. तो इस पे मतलब प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन में इसका कोई भी इफेक्ट नहीं होने वाला, बिकॉज दैट इज अ कमेंट. आप कुछ भी लिख सकते हैं कमेंट में, कुछ भी मतलब आपको कुछ भी नहीं लिखने का, आपको कुछ मीनिंगफुल इंफॉर्मेशन आपके प्रोग्राम के बारे में देनी है. तो सेकंड कमेंट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ऑथर का नाम दिया है हैश ऑथर धारा अली फॉर एग्जांपल. ओके, सो हियर यू आई कैन आल्सो मेंशन द नेम ऑफ ऑथर हु इम्प्लीमेंटेड दिस फाइल. सो लाइक दिस हैश ऑथर. उसके बाद आप ले सकते हैं कि आप कॉपीराइट भी सकते, बिकॉज जनरली now somebody can access your program or use your program, so that you can give the copyright by using a hash. Again, it is a comment. ये देकर आपके program पे कोई भी effect नहीं होने वाला है. This is the understanding purpose. उसके बाद आप लिख सकते हैं hash script follows here. So ये चार comment देने के बाद यहाँ पे तीन sentence आपको दिखाई देंगे. First one is echo. Echo स्पेस है, इको स्पेस कोटेशन व्हाट इज योर नेम क्वेश्चन मार्क कोटेशन कंप्लीट. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल रीड द सेंटेंस, आई विल एक्सप्लेन द मीनिंग ऑफ ईच एंड एवरी सेंटेंस. सो इको व्हाट इज योर नेम, उसके बाद हमने क्या किया, रीड रीड पर्सन. ओके, रीड पर्सन स्पेस देकर क्या किया मैंने, इको कोटेशन हेलो quotation comma dollar and then I have here person. Okay, so here now see my dear student, what is mean by echo? So echo is a Linux command.
echo is the Linux command. तो इसका मतलब read is also here. Two commands are shown in this program. First one is the echo command. Second one is read command. तो इसका मतलब मैं आपको what I will do right now. I am in Ubuntu, so I will share the terminal window with you. Okay? तो terminal window पे जाकर हम echo and read के बारे में अभी पढ़ेंगे. Okay? This is the command ना. So पहले आपको मुझे command बताना पड़ेगा. उसके बाद आपको program में उसका use समझ में आएगा. So what I will do? I will stop the presentation and I will share the terminal window. Okay, here it is. Here. Now, what I will do? I will first of all, like हमारा जो कल भी मैंने बताया आपको practical के दौरान, आप man command use करके उसका meaning देख सकते हैं. What is the meaning of echo? Okay, हर बार एक अच्छा user क्या करेगा कि man command का use करेगा और उसका मतलब देखेगा. Okay, तो हम भी वही कर रहे हैं कि man echo. कल मैंने आपको बहुत सारे command बताया, उसमें हर बार मैंने मैन कमांड यूज की थी. मैन आप देख सकते हैं यहाँ पे मैन कमांड यूज करके क्या हमको मैसेज मिला है. इको इज यूज टू डिस्प्ले द लाइन ऑफ टेक्स्ट. ओके, सो इको इज यूज टू डिस्प्ले द लाइन ऑफ टेक्स्ट. इसका मतलब क्या है? नाउ सी हियर आई कैन राइट लाइक इको मैंने लिखा यहाँ पे. ओके, इको एंड आई हैव रिटन हियर संजीवनी संजीवनी. Okay, so you can see what is displayed in output. So whatever I have written after this echo command, that is a text that is given as an output Sanjivani. Okay, so you will come to know the meaning of echo now. What is the echo? Echo is used to display the line of text. Aap echo mein jo kuch likhenge wo display hoga. Okay, like I can write here. Okay, echo Department of Computer Engineering. Department of Computer. So here you can see it display the line of text whatever I have written. Echo. तो program में आप आपको दिखाया मैंने कि आप person को पूछ रहे हैं what is your name. Okay? So like this you are echo. आप quotation भी दे सकते हैं what is your क्वेश्चन मार्क. सो यू कैन डिस्प्ले. आप जो कुछ इको में टाइप करेंगे वो एज इट इज डिस्प्ले होगा. तो माय डियर स्टूडेंट, नाउ यू विल एबल टू अंडरस्टैंड इको का मतलब क्या है कि इको डिस्प्ले द लाइन ऑफ टेक्स्ट. सो इट इज वेरी सिमिलर टू दैट ऑफ प्रिंट एफ. ओके, तो सी लैंग्वेज में आपने बहुत बार यूज किया होगा प्रिंट एफ स्टेटमेंट. दैट इज यूज टू डिस्प्ले द लाइन ऑफ टेक्स्ट. वट एवर यू आर राइटिंग इन प्रिंट एफ दैट डिस्प्लेड. सो लाइक हियर इन शेल स्क्रिप्ट echo is used to display the line of text. Okay, so aap dekh sakte hain yahan pe ki echo what is your name. Samajh mein aa raha hai sabko? Kyun kuch problem hai understanding karne ke liye hai to fir aap puch sakte hain, otherwise we will continue. Any problem to understand the meaning of echo? echo ka matlab sabko samajh mein aaya? बहुत बार आपको मतलब हमेशा अभी आपको जब प्रोग्राम लिखना है तो ये कमांड यूज करनी है. ओके ओके, सी हियर. नाउ वन मोर कमांड यू ऑब्जर्व इन दैट शेल स्क्रिप्ट, दैट इज अ रीड कमांड. सो वी विल ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द मीनिंग ऑफ रीड कमांड. रीड मैं मैन कमांड यूज करता हूँ. मैन रीड. No manual entry for read. Okay, just a minute.
नो मैनुअल एंट्री फॉर रीड, ये यहाँ पे ऑब्जर्व हुआ है। इसका मतलब रीड के बारे में कोई इंफॉर्मेशन, मतलब इस मेरा जो उबंटू का वर्जन है उसमें अवेलेबल नहीं। बट वेन एवर यू सी आई नीड टू अपडेट माई उबंटू सो दैट आई कैन गेट द इंफॉर्मेशन अबाउट दिस रीड। लेकिन ये दिखाना चाहिए था उसने, अगर नहीं दिखाया तो इसका मतलब क्या है कि मेरा जो उबंटू का वर्जन है उसमें उसकी एंट्री या फिर अपडेट्स अवेलेबल नहीं है। बट ये कमांड एग्जीक्यूट हो रही है लेकिन उसके बारे में मैनुअल अवेलेबल नहीं है। समझ में आया सबको? तो ये लेटेस्ट मतलब मुझे अपग्रेड करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे मैनुअल दिखाए। ये रीड के बारे में हुआ, अलग अलग कमांड के बारे में भी हो सकता है कि जहाँ पे मेरे उबंटू में एंट्री अवेलेबल नहीं है तो मैं अपडेट करके वो ले सकता हूँ। सो नो इशू, बट आवर कमांड इज एग्जीक्यूटिंग। सो मैं रीड के बारे में बताना चाहता हूँ। सो रीड इज यूज टू रीड द वेरिएबल। ओके, ये जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है आप देख सकते हैं कि मैंने क्या किया कि रीड ए किया, रीड स्पेस देकर मैंने ए लिखा। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? सो मैं कंप्यूटर मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम को ये बताना चाहता हूँ, बता रहा हूँ कि रीड अ वेरिएबल ए। सो वेरिएबल ए का मतलब क्या है? ए इज द वेरिएबल। ओके, ए इज द वेरिएबल एंड रीड इज द कमांड व्हिच इज यूज्ड टू रीड दैट वेरिएबल। तो आप कंपेयर कर सकते हैं इस कमांड को, रीड कमांड को, आपके स्कैनएप के साथ। स्कैनएप आपने सी लैंग्वेज में स्कैनएप यूज किया कि वहां पे आप वेरिएबल रीड करते हैं, मतलब प्रिंटएप के बाद आप स्कैनएप यूज करते हैं। तो यहाँ पे भी आप इको के बाद रीड यूज करेंगे तब जाकर आपका वो वेरिएबल रीड होगा। तो एक इंटरेस्टिंग चीज आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि आपको वेरिएबल डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है शेल स्क्रिप्ट में। आप वेरिएबल विदाउट डिक्लेयरिंग द वेरिएबल यू कैन डायरेक्टली यूज दैट वेरिएबल इन कमांड इटसेल्फ। तो जैसे आपको यहाँ पे दिखाई रहा है, मैंने क्या किया कि रीड ए किया तो मुझे उसने एक वेरिएबल की वैल्यू रन रीड करने के लिए स्पेस दिया, मैंने वहां पे 10 लिखा। ओके, समझ में आ रहा है सबको? तो आप पूछेंगे सर वेरिएबल डिक्लेयर करने के लिए आप मतलब यहाँ पे जरूरत नहीं है वेरिएबल डिक्लेरेशन की, तो इसका टाइप वेरिएबल का टाइप कौन सा है आप पूछ सकते हैं ना सर। आई वॉन्ट टू, सो माई डियर स्टूडेंट हियर व्हेनेवर आई यूज रीड ए सो आई कैन एंटर द इंटीजर, आई कैन एंटर द फ्लोट वैल्यू, आई कैन ऑल्सो एंटर द कैरेक्टर। सो आई विल शो यू। ओके, हियर सो लाइक आई अगेन यूज कमांड रीड बी। ओके, सो रीड बी आई कैन राइट हियर अनिल। तो मैंने वेरिएबल लिखा बी तो उसमें मैंने अनिल को भी रीड किया। ओके, सिमिलरली आई कैन यूज वन मोर कमांड रीड सी, तो आप वहां पे 10.21.23 फ्लोटिंग पॉइंट को भी रीड कर सकते। तो दैट इज अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट ऑफ दिस शेल कमांड रीड, वेयर देयर इज नो नीड टू डिक्लेयर द वेरिएबल। There is no need to declare the variable. You can directly use the variable for whatever purpose you are writing the program. आप character के लिए लिख रहे हैं, आप integer के लिए लिख रहे हैं, आप floating point के लिए लिख रहे हैं, तो आप वो use कर सकते हैं। But there is no need to declare the variable in shell script. ये चीज सबको समझ में आई? Okay? समझ में आ रहा है सबको? कुछ doubt है तो पूछ सकते हैं। I will try to extract the value which is just read in the variable A. Everybody see on the screen what I have written. So मैंने variable A में, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस sentence में, variable A में हमने 10 को लिखा था और यहाँ पे मैंने क्या किया echo dollar a। echo कमांड का यूज क्या है? echo इज यूज टू प्रिंट द लाइन। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने डॉलर यूज किया, मतलब नाउ आई वांट टू रीड द वेरिएबल वैल्यू, a की जो वैल्यू है वो मुझे रीड करनी है। तो मैंने क्या किया echo dollar a लिखा तो आउटपुट में आया 10, बिकॉज a की वैल्यू क्या है 10। ओके,
Similarly, I can write echo dollar p. I press the enter, so it shows me the output Anil, because I have entered the character there, Anil. Similarly, I can use echo dollar, sorry, dollar c. You can see here the floating point value 1.3. सबको समझ में आ रहा है ना क्या हो रहा है? आपको देखना पड़ेगा स्क्रीन, यू नीड टू ऑब्जर्व द स्क्रीन. ये जो कुछ ऑपरेशन मैं कर रहा हूँ ये आपको अंडरस्टैंड करने के लिए स्क्रीन को देखना पड़ेगा. okay? समझ में आ रहा है किसी को? सबको, किसी को मतलब सबको, सब सबको समझ में आना चाहिए. यस. सीयर, तो अभी मैं थोड़ा सा पीछे जा रहा हूँ जिससे मैंने शुरू किया था टुडेज सेशन. तो मैंने शुरू में कहा था कि शेल इज अ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट, शेल इज अ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट. तो मैंने कहा था कि जहाँ पे आप प्रोग्राम लिख सकते, रीड कर सकते, राइट कर सकते, इनपुट दे सकते, आउटपुट देख सकते, एग्जीक्यूट कर सकते, उस प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट को क्या कहते हैं? शेल्स कहते हैं, शेल कहते हैं, शेल प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट. वो प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट कब चालू होती है? कि जब हम लॉग इन करते हैं यूनिक्स सिस्टम में, हमने लॉग इन किया तो प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट स्टार्ट होती है. वो खत्म कब होता है? कि जब तक हम लॉग आउट नहीं करते तब तक ये प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट चालू रहता है. तो यही ब्यूटी है शेल स्क्रिप्ट की, कि आप देख सकते हैं कि आपने यहाँ पे डॉलर प्रॉम्प्ट पे वेरिएबल डिक्लेयर किया, डॉलर प्रॉम्प्ट में आपने वेरिएबल में वैल्यू एक्सेस की, मतलब इनपुट लिया, और डॉलर प्रॉम्प्ट में ही आपने वेरिएबल का जो कुछ वैल्यू है उसको एक्सट्रैक्ट किया. तो इट इज लाइक अ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट. आप विंडोज में ये नहीं कर सकते. विंडोज में आप देख सकते हैं कि आपने सी प्रॉम्प्ट या कमांड प्रॉम्प्ट में आप वेरिएबल डिक्लेरेशन नहीं कर सकते. कर सकते क्या आप? नहीं कर सकते. विंडोज में ये फैसिलिटी या फिर ये फीचर्स नहीं है. ओके, कमांड प्रॉम्प्ट में अगर आपने यूज किया, सी प्रॉम्प्ट में आपने यू ट्राई टू डिक्लेयर द वेरिएबल, देन इट इज नॉट पॉसिबल इन कमांड प्रॉम्प्ट. यस, व्हाट गौरव इज सेइंग दैट सर कैन वी टेक द मल्टीपल वेरिएबल इनपुट्स यूजिंग रीड इन अ सिंगल लाइन? यस यस, यू कैन टेक द मल्टीपल वेरिएबल. सी वॉट इज इम्पोर्टेंट, मैंने कहा कि शेल इज अ प्रोग्रामिंग इन्वायरमेंट. तो आप एक छोटा सा प्रोग्राम भी कमांड लाइन पे लिख सकते हैं. मैं आपको दिखाने वाला हूँ. आई विल शो यू हाउ टू राइट एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन ऑन कमांड लाइन इटसेल्फ. ओके, यू कैन क्रिएट यूर मिनी कैलकुलेटर ऑन कमांड प्रॉम्प्ट इटसेल्फ. सो दिस इज द फीचर ऑफ दिस रीड कमांड, वेर यू कैन सी we can declare the variable on the command prompt itself. Okay, later on we are having that kind of programs where we are passing the parameters through functions, jo aap C language mein karte hai. Okay, you are executing the function. To ye sab cheeze aap command prompt mein kar sakte hai, lekin abhi aap bhi samajh sakte hai ki directly writing all these things, matlab two variable mein command prompt pe declare karunga aur usko operation karunga, I will try to extract some operation, गेट द रिजल्ट. सो इसको एक मीनिंग देने के लिए, इसको एक मीनिंगफुल नेचर में लाने के लिए आपको फैसिलिटी दी गई है शेल स्क्रिप्ट यूज करने की. समझ में आए? तो हम ये शेल प्रॉम्प्ट पे कर सकते हैं, लेकिन और अच्छे तरीके से कहाँ पे कर सकते हैं? शेल स्क्रिप्ट. गौरव, ट्राई टू अंडरस्टैंड, फॉर इम्प्लीमेंटिंग अ मीनिंगफुल प्रोग्राम you can do all these tasks in the shell script itself. Voice is breaking. Now it is clear. Hello. Hello. Yes, see here. To give the meaningful or to perform the meaningful operation. Sorry, just a minute. I will drink water. See here. To give a meaning to your program,
वी हैव टू राइट अ शेल स्क्रिप्ट, जो कुछ मैं अभी शुरू में टॉपिक चालू किया था शेल स्क्रिप्ट, तो ये सब चीजें आप शेल स्क्रिप्ट में अच्छी तरीके से कर सकते हैं. वेरिएबल, मल्टीपल वेरिएबल, देन फंक्शंस, प्रिमिटिव्स, ऑपरेशंस, पैरामीटर्स, ओके, ऑल दिस थिंग्स. अ गुड प्लेटफॉर्म इज टू राइट अ शेल स्क्रिप्ट. प्रोग्राम आपको लिखना पड़ेगा शेल स्क्रिप्ट में. ये कमांड लाइन पे आप देख रहे हैं, बिकॉज दैट इज अ फीचर, दैट इज द ब्यूटी ऑफ दिस प्रोग्रामिंग, वेयर यू कैन डिक्लेयर द वेरिएबल. ओके, सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो सी, वी विल ट्राई टू परफॉर्म द एडिशन. ओके, व्हाट वी विल डू, वी विल ऐड द वेरिएबल ए विद वेरिएबल सी. जस्ट अ मिनट, आई विल ट्राई इट. ओके, ऑन द कमांड प्रॉम्प्ट इटसेल्फ there is a one more command that is called as the expression. So I will write here, clear it. Okay, now after write expr command. Expr stand for expression. A command, yeah, Linux command, sorry, expr. So what it is given, it is meaning of that command is evaluate expression. तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे दो पैरामीटर का यूज करके वहां पे ऑपरेशन कर सकते हैं. यू कैन यूज टू वेरिएबल्स एंड यू कैन परफॉर्म द ऑपरेशन बाय यूजिंग दैट टू वेरिएबल्स. दैट इज नथिंग बट इवेल्युएट द एक्सप्रेशन. कमांड का मतलब समझ में आया सबको? एक्सप्रेशन, EXPR, एक्सप्रेशन. जैसे आपको मैथमेटिकल ऑपरेशन करना है, एडिशन करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, सो दैट यू कैन ऑल्सो डू. सो वी विल ट्राई इट. ओके, we will try it on command prompt or dollar prompt here. So main kya kar raha hu abhi yahan pe, I will use one variable read a 100. Okay, aur maine kya kiya, read b 200. So dear student, what I have done, maine ek variable liya a, usme 100 value store ki. मैंने वेरिएबल लिया बी, उसमें 200 ली. नाउ आई वांट टू परफॉर्म द एडिशन. आई विल यूज EXPR. जस्ट EXPR. Just a minute, I'll show you all these things. So what I will write here, I will write the EXPR. तो लिखने के लिए आपको पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक टिल्ड कैरेक्टर है, टिल्ड EXPR स्पेस डॉलर ए स्पेस प्लस डॉलर बी टिल्ड कैरेक्टर कंप्रेशन. ओके, आई विल ट्राई वेदर इट इज एग्जीक्यूटिंग. यस, 300 इज द रिजल्ट. वी गॉट द रिजल्ट, बट अगेन देयर इज सम सिंटैक्स एरर. Command not found. EXPR उसको समय में, लेकिन result आ रहा है. Result is there. Okay? Here 300, that whatever we expect that we got here from this expression, whatever the error that I will try to remove. So मेरे ख्याल से echo command use करके echo how it is giving the result. Okay, समझ में आ रहा है आपको? सब लोग देख रहे हैं क्या स्क्रीन पे? Yes, okay, very good. See, this is the
वेरी इम्पोर्टेंट फीचर ऑफ दिस शेल स्क्रिप्ट। लिनक्स में आप ये सब चीजें कमांड प्रॉम्प्ट पे कर सकते हैं, ये फैसिलिटी विंडोज में नहीं है। दिस इज नॉट देयर इन विंडोज। कमांड प्रॉम्प्ट पे आप ये एग्जीक्यूशन नहीं कर सकते। तो आपने देखा यहाँ पे एक छोटा सा प्रोग्राम हमने कमांड प्रॉम्प्ट पे ही रन किया, यस और नो? तो सिमिलरली यू कैन राइट ऑल दिस थिंग्स इन द शेल स्क्रिप्ट। ओके, तो ये चीजें आपको अंडरस्टैंड करनी पड़ेगी, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। आपको अभी हमेशा आपका जो एग्जीक्यूशन मतलब विंडोज छोड़कर आपको लिनक्स यूज, अगर आपने लिनक्स यूज किया देन यू यू विल बिकम फैमिलियर विद ऑल दिस थिंग्स, और आपको करना ही पड़ेगा। ओके, कोई प्रॉब्लम है अभी तक कोई अंडरस्टैंड करने के लिए? कुछ समझ में नहीं आ रहा तो आप पूछ सकते हैं, आप ट्राई कर सकते हैं सब्ट्रैक्शन के लिए। तो आप, मैं यहाँ पे सब्ट्रैक्शन के लिए ट्राई कर रहा हूँ। सब्ट्रैक्शन गिव यू द माइनस 100, 200 माइनस 100 माइनस 200 माइनस 100। ओके, समझ में आ रहा है ना? ये जब आप लोग वापस 15 फरवरी को कॉलेज को ज्वाइन करेंगे तब प्रैक्टिकली मैं आपको ये सब चीज़ें वापस दिखाऊंगा लेबोरेटरी में। ओके, देयर वी कैन इम्प्लीमेंट ऑल दिस थिंग्स प्रैक्टिकली आल्सो। अभी ये प्रैक्टिकली चल रहा है। ओके, फिर भी आपको कॉलेज में आकर ये सब चीज़ें मैं वापस एक्सप्लेन करूँगा। तो सिमिलरली यू कैन सी, यू कैन राइट हियर इको, प्रोग्राम में वो शेल स्क्रिप्ट था ना, व्हाट इज योर नेम। तो हियर यू कैन फिगर जो हम देख रहे थे पीपीटी में देख रहे थे उसको आपने एग्जीक्यूट किया है। और ये सब चीजें आप एक फाइल में अगर स्टोर करेंगे और वहां पे अगर एग्जीक्यूट करेंगे तो आप एक शेल स्क्रिप्ट को एग्जीक्यूट कर रहे हैं, ऐसा आप कह सकते हैं। कोई प्रॉब्लम है अभी तक अंडरस्टैंड करने के लिए? इफ यू आर फेसिंग एनी प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड कॉन्सेप्ट्स और मीनिंग यू कैन आस्क। ठीक है, तो फिर व्हाट आई विल डू, आई विल अगेन स्टार्ट प्रेजेंटिंग द पीपीटी। हियर टॉप इट, शेयर द पीपीटी। तो नाउ यू कैन सी द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ दिस शेल स्क्रिप्ट। तो हमने क्या किया था, इको लिखा था, इको व्हाट इज योर नेम, एंड देन वी यूज द रीड पर्सन, पर्सन इज द वेरिएबल नेम। और वापस मैंने क्या किया, इको ये कमांड आप नीचे भी लिख सकते हैं। ओके, सेपरेट लाइन में भी लिख सकते हैं आप, इको हेलो कॉमा डॉलर पर्सन। तो क्या आएगा, हेलो व्हाट एवर नेम यू आर राइटिंग देयर दैट विल बी प्रिंटेड हियर। हेलो अनिल फॉर एग्जाम्पल, व्हाट इज योर नेम, इफ आई राइट हियर अनिल एंड देन आई कैन यूज द स्टेटमेंट इको, इको हेलो डॉलर पर्सन। तो पर्सन में क्या स्टोर किया था मैंने, पर्सन में मैंने अनिल स्टोर किया था। तो यहाँ पे डिस्प्ले होगा मैसेज हेलो अनिल लाइक दिस। आई विल चेंज द स्लाइड नाउ, गो टू द नेक्स्ट हियर। तो हाउ टू, हाँ, तो ये शेल स्क्रिप्ट एग्जीक्यूट करने का तरीका, मतलब हाउ टू एग्जीक्यूट द शेल स्क्रिप्ट ना, तो मैंने कमांड प्रॉम्प्ट पे आपको दिखाया था। नाउ ये शेल स्क्रिप्ट, अभी हमने ये शेल स्क्रिप्ट क्रिएट की, तो उसको नाम दिया आपने।
काम क्या देंगे, आप सेव करेंगे ना, आप एडिटर में करने वाले, ये सब चीजें आप एडिटर में करने वाले, तो एडिटर में करने के बाद आपको उसको सेव करना पड़ेगा, सेव करने के बाद आपको उसको नाम देंगे टेस्ट, test.sh, test.sh मैंने नाम दिया, और मैंने रन कैसे किया, डॉलर पे ./test.sh, ./test.sh, तो वो पूछेगा व्हाट इज योर नेम, आई कैन राइट हियर जारा अली, जारा अली वो ऑथर ने डाला है, जारा अली, तो इट विल प्रिंट द आउटपुट हेलो जारा अली। ओके, समझ में आ रहा है सबको, समझ में आ रहा है क्या? तो ये शेल स्क्रिप्ट में एग्जीक्यूट करके दिखाओ क्या आपको? सप्लीमेंट यस, सी आर नाउ व्हाट वी विल डू, वी विल एग्जीक्यूट वन शेल स्क्रिप्ट। तो आई विल अगेन शेयर द टर्मिनल विंडो विथ यू, आई विल स्टॉप दिस प्रेजेंटेशन एंड शेयर द टर्मिनल विंडो। बिफोर टर्मिनल विंडो नाउ वी हैव टू राइट द प्रोग्राम, सो वी रिक्वायर्ड अ एडिटर, सो आई विल ओपन द एडिटर। Share that editor with you. So see, this is a text editor that I have shared with you. There one sample shell script is written. So this shell script is for performing the mathematical operation, like you can see on your screen, where I have written enter the first number. This is a very simple shell script that is used to explain मैथमेटिकल ऑपरेशन, लेकिन अगर आपने अच्छी तरह से उसे देखा तो आई हैव यूज वेरियस शेल कमांड्स। ओके, शेल स्क्रिप्ट इज डिजाइन विथ रिस्पेक्ट टू शेल कमांड। तो हियर फर्स्ट शेल कमांड इज इको, वेर यू कैन सी इको इज यूज टू डिस्प्ले द लाइन ऑफ टेक्स्ट एंटर फर्स्ट नंबर। देन आई यूज रीड ए, सो रीड इज अ सेकेंड कमांड, इको लिस्ट कमांड और शेल कमांड। Read A. What is the meaning of A here? A is nothing but the symbol. Okay? Just now I explained. It may be integer, may be float, it may be a character also. Okay? Enter first number A. Then I use here enter second number. Enter second number and I again use read B. So very interesting is that you can observe in the next slide. I have written C is equal to expression. Expression is the command, shell command again. EXPR. Expression is nothing but shell command where you can evaluate the expression. What is the meaning of this command? Evaluate the expression. So EXPR. Okay. Space. Dollar A. Space. Plus. Space. Dollar B. And semicolon. So, like in a C language, we terminate all the sentence with semicolon. Here also in shell script, you can terminate the sentence with semicolon. Okay. Now you see one more very important point is here. This expression is written in one character. Which is that character? This is not the quotation. This is a tilde character. Tilde. You can ask where it is present on the keyboard. So immediately below the escape key के नीचे आपको ये tilde character मिलेगा कीबोर्ड पे। तो एक्सप्रेशन कमांड लिखने के लिए आपको tilde character का यूज करना पड़ेगा। ये सिंगल कोटेशन नहीं है। मेनी स्टूडेंट मेक द मिस्टेक दैट दे राइट द सिंगल कोटेशन, सो दैट क्रिएट द एरर।
ये क्या है, टिल्ड कैरेक्टर है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, वो कीबोर्ड पे अवेलेबल रहता है एस्केप की के नीचे। तो मैंने क्या लिखा यहाँ पे, सी इज इक्वल टू टिल्ड कैरेक्टर एक्सप्रेशन डॉलर ए प्लस डॉलर बी सेमीकोलन। सिमिलरली आई राइट हियर डी इज इक्वल टू एक्सप्रेशन डॉलर ए माइनस डॉलर बी सेमीकोलन, ई इज इक्वल टू एक्सप्रेशन डॉलर ए स्लैश। हाँ, नाउ वेरी इंपॉर्टेंट, मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन आप डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, आपको बैक स्लैश देना पड़ेगा। तो दिस इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू रिमेंबर, यूज अ बैक स्लैश टू परफॉर्म मल्टीप्लीकेशन ऑपरेशन इन शेल स्क्रिप्ट। ओके, तो बैक स्लैश मल्टीप्लीकेशन, स्टार, स्टार मीन्स मल्टीप्लीकेशन, एंड देन फाइनली एफ इज इक्वल टू एक्सप्रेशन डॉलर ए डिवीजन, दिस फॉरवर्ड स्लैश इज फॉर डिवीजन, नाउ डिवीजन डॉलर बी। आप मतलब दिस इज अ सेल्फ अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि इसका मतलब क्या है। वी हैव यूज टू वेरिएबल ए एंड बी फॉर फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर, वी यूज सी डी ई एफ फॉर ऑपरेशंस, एंड नाउ लास्टली वी वांट टू प्रिंट द रिजल्ट। तो रिजल्ट प्रिंट करने के लिए हमने क्या किया, इको एडिशन इज डॉलर सी, इको सब्ट्रैक्शन इज डॉलर डी, इको मल्टीप्लीकेशन इज डॉलर ई एंड डिवीजन इज डॉलर एफ। तो ये एक सैम्पल शेल स्क्रिप्ट है, उसको नाम मैंने दिया था test2.sh। आई विल ट्राई टू एग्जीक्यूट इट। ओके, so I will share the terminal window so that you can able to see the result. Terminal window mein share karta hu. I will clear this and now I will try to run the first shell script. How to run the shell script? So aapne naam kya diya tha, test2.sh, sh is the extension, sh stand for shell script, test2.sh. run karne ke liye aapko dollar prompt mein dena padega sh test2.sh to execute the program, sh test2.sh. you can see enter first number, for example I enter here 100, enter second number I enter here 10 for example, and then you can see the expression, addition expression, addition is 100, like this, addition, subtraction, multiplication, division, जो कुछ operation आपने script में लिखे थे वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, समझ में आ रहा है ना? Okay, so this is your first shell script. What I will do, I will stop here. Okay, in the next lecture we will again see some more shell script. Okay, so till then now you go to the LMS and mark your attendance. Okay, I will terminate the session, end the meeting, go to the LMS and mark the attendance.